पहली बार चला रहा हूँ Z900। वापिस स्वप्निल भाई का वापिस से ब्रेक खराब हो गया है, लग गए। रेस कर सकते हो? हेलो गाइस, एक नए व्लॉग में आप सबका स्वागत है। आज की जो राइड थी एक छोटा इवेंट था जोगेश्वरी में, बट वहाँ पे कुछ एंड में जिसने अरेंज किया था इवेंट, उसने क्लॉजेस डाले कि ओनली सुपर बाइक्स अलाउड, नॉर्मल बाइक्स नहीं। सो वो इवेंट कैंसिल हुआ। सो मैं, कबीर भाई और सलमान टाउन राइड के लिए जा रहे हैं अभी। सो अभी मिल रहे हैं एट वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे एयरपोर्ट के यहाँ पे। वहाँ पे तीनों मिलेंगे। असीम को भी बुलाया था, वो शायद उधर बाहर जा रहा है। फिलहाल हम तीनों ही हैं। सुबह भी एक राइड प्लान थी, बट आज का ये इवेंट था, सब लोग आ रहे थे तो सुबह गया नहीं मैं। और एंड टाइम पे भाई साहब बोल रहे हैं कि अरे यार ओनली सुपर बाइक चलाओ, तो बोलो ठीक है भाई। कबीर यहीं रहता है जोगेश्वरी, सलमान शाकीनगर से आ रहा है। और लोकेशन पे मैं पहुंच गया हूँ। कबीर आ रहा है, सलमान भी निकल गए हैं। अब वेट करते हैं, वो आने के बाद फिर निकलते हैं। अरे SNK पे क्यों लगा दिए? हाँ किधर गया? क्या किधर गया? है ना, वो रखा है घर पे। प्लेन छोड़ रहा है, चालू करूँ? चालू कर। कौन थोड़ी है भाई। मास भाई क्या बोलते हो? बस राइड पे आ गया भाई मैं। कहाँ तक जा रहे हो? हाँ? कहाँ तक जा रहे हो? मैं अभी यहाँ से बैंगलोर जाऊँगा, बैंगलोर से फिर वाशी जा रहा हूँ। अच्छा, खारघर से फिर रास्ते में। बहुत लंबा रूट है।
इसकी पहले जब हार्ली थी ना तो ना हार्ली में भी ऐसे ही भगा था। एक बैंशन पे राउंड मारा, फिर अभी जा रहे हैं काटा रोड, टाइम पास करके फिर निकलेंगे वहाँ से। पहली बार चला रहा हूँ Z900। मतलब एक छोटा स्विनी है। एक नंबर आवाज है इसका एग्जॉस्ट का। रेस कर सकते हो।
स्वप्निल भाई किधर रह गए हो? अरे मेरा पीछे का ब्रेक नहीं लग रहा। वापिस वापिस स्वप्निल भाई का वापिस से ब्रेक खराब हो गया है। लग गए। तो ब्लॉगिंग कैसा लगा? एक नंबर। मैं तो तुमने जब भी बोले ब्रेक खराब हुआ मैंने वो भी बताया ये लोग को। मैं बोला स्वप्निल भाई के लग गए, ब्रेक नहीं चल रहा है। अभी लग रहा है वो पंप करना पड़ता होगा, तुम्हारे को पंप करना होगा। नेक्स्ट संडे चालू थी चलेगा। और आपको ये व्लॉग शायद पसंद आएगा क्योंकि कबीर भाई का पहला व्लॉग था। मतलब पता नहीं उन्हें कुछ बोला है कि नहीं, मैं देखता हूँ जाके आगे। बट Z900 पे ये पहला व्लॉग था और होप आपको ये व्लॉग पसंद आएगा। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय। चलो कबीर भाई मिलता हूँ। हाँ चल, चलो चलो।